Hello and welcome to VLearn. This is session 2, part 4, Marketing Management Consumer Behavior. Topic will be cover what is buyer business market, characteristics of business market, model of a business behavior, buyer behavior, major influence on the business buyer's behavior, stages of business buying process, participant in the business buying process. What is business market? When we were talking about the business market kis tarike ki cheezon ko state karti hai? Business market is all about discussing the dealing between the industries and industries or the business and business. So that is why it's a business buyer's behavior. जहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन को कंज्यूमर के साथ कंज्यूमर जो कि उनके एक या हम ये कह सकते हैं जो जनरल पब्लिक जो उनके कंज्यूमर्स बनती है उन्हें समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, उनके उन्हें अंडरस्टैंड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है. तो सेम एज ऑर्गेनाइजेशंस भी एक कंपनी के कस्टमर्स या बायर्स ही होते हैं. इन दैट केस उन्हें भी समझना, उनके बिहेवियर को भी अंडरस्टैंड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है. सो सबसे दैट इज़ वाई रेफर टू एज अ buying behavior of all the organization that buy goods and services for the use in the production of the other product and services that are sold, rented or supplied to others. Ye, it is often a buying behavior of an all organization. Ye har ek organization ka buying behavior hota hai that goods and services are basically used in production of the other product and services. एक नया प्रोडक्ट एंड सर्विसेज बनाने के लिए जब दूसरा प्रोडक्ट एंड सर्विसेज बनाया जाता है दैट्स कम्स इनटू द बिजनेस मार्केट. बिजनेस मार्केट इज बेसिकली ह्यूज एंड इन्वॉल्व द मार्केटिंग मोर डॉलर्स एंड आइटम्स डू द कंज्यूमर्स मार्केट. सो दैट मीन्स कंज्यूमर मार्केट के अंदर एंटर होने के लिए कंज्यूमर मार्केट के बारे में या कंज्यूमर मार्केट से हट कर जो बिजनेस मार्केट होती है वो भी अपने आप में बहुत बड़ी है. And yes, at the same time, it involves the more dollar and the things. So, a business market comprises of all the organization that goods buy the goods and services of the use in the, we can say that in the production of the other product and services that are sold, rented or supplied to the other. And yes, business market is huge and involved from many more dollars and we can and the goods that then go the consumers market. It is what ki business jo hai, yes, they were mainly trying to enter into the industrial market. Ki jitni zyada wo ek business market ke andar enter karenge utne hi zyada wo successful bhi honge. But yes, the business market has basically the huge involvement and many more dollars, that means of the bringing out the maximum profit in the organization. Now, what are the characteristics of in a buyer's behavior? Buyer's behavior ki characteristics ko define karne ke liye, they were the three characteristics. Jisme sabse pehla hai the market strategy and dynamics. Another is nature for the marketing unit. And then the type of goods and type of the decisions and the decision processes. Sabse pehle baat karte hain, there is मार्केट स्ट्रक्चर एंड डिमांड. मार्केट का ओवरऑल स्ट्रक्चर कैसा होता है और उस मार्केट के स्ट्रक्चर के हिसाब से क्या डिमांड बनती है. सो दिस इज़ व्हाट, सबसे पहले तो मार्केट स्ट्रक्चर एंड डिमांड की बात करें तो यस, इट इज़ व्हाट द मार्केट साइज वुड बी और मार्केट स्ट्रक्चर वुड बी द. सो व्हाट आर द वेरियस स्ट्रक्चर्स ऑफ अ मार्केट. मार्केट स्ट्रक्चर वॉज बेसिकली डिवाइडेड इंटू फोर. The that is fewer as larger as buyers market, then we can say that's fewer as smaller, larger and greater market. So in that case structure किसी भी हिसाब से हो सकता है, but it depends on कि आपके buyers जो हैं वो कितने हैं. It is geographically concentrated market also, कि आप geographically wise आपने अपने market को divide कर रखा है. And yes, at the same time, according to your this market structure only, the demand is going to be described. That means the demand derived from the consumer was basically there. And yes, the fluctuating demand could be raised by this firm. In that case, yes, it is what the fluctuating the demand, जहाँ पर आप अपनी demand पे काम करते हो, demand आपकी थोड़ी थोड़ी fluctuate करती रहती है. So that comes into the demand fluctuations.
nature of an a buying unit, nature of an a buying unit was basically discussing about कि किस तरीके के आप यूनिट्स को परचेज कर रहे हैं, यूनिट्स को बाय कर रहे हैं. दैट कुड बी अ मोर बायर्स एंड मोर प्रोफेशनल परचेजिंग एफर्ट्स. यानी कि आप बहुत ही ज़्यादा बायर साइड पर हो या यू आर मोर टुवर्ड्स दी प्रोफेशनल परचेजिंग एफर्ट साइड. देन अनदर इज़ द टाइप ऑफ द डिसीजंस एंड द डिसीजंस प्रोसेस. टाइप ऑफ डिसीजन, आप किस तरीके के डिसीजंस लेते हो. इट शुड बी मोर कॉम्प्लेक्स डिसीजंस. इट शुड बी प्रोसेसेस ऑफ अ मोर फॉर्मलाइज्ड. बायर्स एंड सेलर्स आर मोर डिपेंड ऑन ईच अदर और बिल्ड अ क्लोज लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप विद द कस्टमर्स. यानी कि किस तरीके के यू आर मोर टुवर्ड्स द कस्टमर साइड, यू आर मोर टुवर्ड्स द वी कैन से दैट फॉर्मलाइज्ड साइड, और यू आर मोर टुवर्ड्स द बायर्स एंड सेलर्स डिपेंड ऑन ईच अदर. किस तरीके का कॉन्ट्रीब्यूशन सब लोग एक दूसरे के साथ बनाकर चलते हैं. दैट्स कम्स इन टू दिस. दैट इज़ वाई इट इज़ वॉट बहुत सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन होती हैं जो क्लोज रिलेशनशिप एक बिल्ड करती हैं अपने कंज्यूमर्स के साथ. एंड क्लोज रिलेशनशिप उनकी हर नीड्स एंड वॉन्ट्स को एक सेटिस्फाई करने के बारे में सोचती हैं. देन मॉडल्स ऑफ नेक्स्ट इज द मॉडल ऑफ द बिजनेस बायर बिहेवियर. दिस इज़ वॉट दी किस तरीके का, जैसा कि हम लोगों ने स्टडी किया था कंज्यूमर्स बायर्स बिहेवियर के अंदर भी कुछ मॉडल्स होते हैं. सेम एज दिस मॉडल इज बेसिकली डिस्कसिंग अबाउट द बिजनेस बायर्स बिहेवियर. दैट इज डिपेंडेंट ऑन द थ्री पार्ट्स. वन इज एनवायरमेंट, अनदर इज बाइंग ऑर्गेनाइजेशन, देन बायर्स रिस्पॉन्सेज. एनवायरमेंट के अंदर देर वॉज ऑलवेज अ सर्टन काइंड ऑफ इन अ स्टेमिली ऑफ द एनवायरमेंट. कि आप किस दो तरीके से एक एनवायरमेंटल स्टेमुली होगी. वन इज़ मार्केटिंग स्टेमुली एंड अदर इज़ अदर स्टेमुली. मार्केटिंग स्टेमुली इज़ ऑल अबाउट डिस्कसिंग द पार्ट ऑफ द प्रोडक्ट, द प्राइस, द प्लेस, द प्रमोशंस. इन टर्म्स ऑफ कि आप किस तरीके की प्रोडक्ट के बारे में, आपका प्रोडक्ट क्या है, प्रोडक्ट से रिलेटेड प्राइस कैसा है, उसकी प्लेस, उसकी प्रमोशंस, वो सब चीज़ें कैसी हैं. दैट्स ऑल कम्स इनटू द एनवायरनमेंट पार्ट, द एनवायरनमेंट की मार्केटिंग पार्ट में. और उसके अलावा भी और बहुत सारी स्टेमुलीज होती हैं. द स्टेमुली कुड बी द इकोनॉमी स्टेमुली. द इकोनॉमिक वाइज एक स्टेमुली फैक्टर हो सकता है. टेक्नोलॉजी वाइज, पॉलिटिकल वाइज, कल्चरल वाइज, कंपेटिटिव फैक्टर एक वहाँ पर हो सकता है. सो दिस ऑल कम्स इनटू द अदर स्टेमुली पॉइंट ऑफ व्यू. इस एनवायरनमेंट को स्टडी करते हुए जहाँ पर एक एनवायरनमेंट इन्फ्लुएंसेस होती हैं हमेशा एक बिजनेस बायर्स पर, क्योंकि एक कंपनी जो है हमेशा प्रोडक्ट को खरीदते वक्त ये देखेगी कि प्रोडक्ट उसकी नीड्स के हिसाब से है कि नहीं है, प्राइस उसके हिसाब से है कि नहीं है, कल्चरल फैक्टर क्या है, टेक्नोलॉजिकल फैक्टर क्या है, व्हाट इज़ द इकोनॉमिक फैक्टर ऑफ दैट पर्टिकुलर बिजनेस. आफ्टर दैट देयर इज़ अ बिजनेस बाइंग ऑर्गेनाइजेशन. यानी कि जो बाइंग ऑर्गेनाइजेशन है वो किस तरीके की थिंकिंग प्रोसेस के अंदर आती है. What was the buying center? How they were actually into the buying process? वो किस तरीके से buy करेंगे, किस तरीके से buying concepts में आएंगी. That comes into the buying centers. Another is buying decision process. It is again analyzing the evaluate, understanding the evaluation factors. सारे business को evaluate करना, evaluation factors को समझना. This all comes into the buying decisions process, which comes into the interpersonal and individual influences. वी कैन से दैट ऑर्गेनाइजेशन इन्फ्लुएंसेज वुड बी देयर. जितने भी मैनेजमेंट में एक पर्सन काम कर रहे हैं वो तो उनकी तो इन्फ्लुएंसेज होती हैं. देर शुड बी इन्फ्लुएंसेज ऑफ इंटरपर्सन इंडिविजुअल इन्फ्लुएंसेज, बट देर वर अदर इन्फ्लुएंसेज ऑल्सो. दैट इज ऑर्गेनाइजेशन इन्फ्लुएंसेज. आफ्टर दैट देर वॉज अ बायर्स रिस्पॉन्सेज. दैट मीन्स फाइनली द बायर्स इज रिस्पॉन्डिंग. दे कुड बी रिस्पॉन्ड ऑन द प्रोडक्ट एंड दी सर्विसेज चूज. किस तरीके के प्रोडक्ट हैं, किस तरीके की सर्विसेज हैं. देर कुड बी दी सप्लायर चॉइसेस. कि किस तरीके के सप्लायर्स चॉइसेस अराइज होते हैं. व्हाट काइंड ऑफ एन ऑफर, व्हाट काइंड ऑफ अ बेनिफिट द सप्लायर इज लुकिंग फॉर. तो उस तरीके की स्टडी करना. एंड देन दी ऑर्डर क्वान्टिटीज. ऑर्डर क्वान्टिटीज इज ऑल अबाउट कि कितने क्वान्टिटीज में ऑर्डर दिया जा रहा है, कितने पॉइंट्स में ऑर्डर दिया जा रहा है. दैट्स कम्स इन टू दी ऑर्डर क्वान्टिटी. Then after that order quantity, it's delivery items and times. That is what understanding the delivery part of the product. कि आप किस तरीके की delivery, मतलब आप किस तरीके से deliver करेंगे product को, how you analyze your product. That all comes into the delivery items. And then service item, what kind of an after sale service you are providing. And yes, the payment part, what kind of, how much you were actually getting from that particular product. Another is the major influences on the business buyer's behavior. That means हमारे business buyer's behavior में ऐसे कौन से factors हैं जो majorly influence करते हैं. So इसके अंदर सबसे पहला जो factor है that is the environmental part.
environmental part is basically discussing about the economic environment, technological, political and competitive environment. किस तरीके का environment है, environment कैसे काम कर रहा है, that's all comes into the environmental part. Another is organizational. जब दो तरीके के business आपस में deal कर रहे हैं तो एक organization के खुद के objectives क्या हैं, policies, procedures क्या हैं, structures and systems क्या हैं, they all comes into the organization part. Apart from there was the interpersonal factors. Interpersonal factors is all they were कि what they were actually, what kind of an a thing, management thinking they have. Management state किस status की है, क्या empathies हैं, क्या authorities हैं, as well as at the same time how they were persuasiveness was there in the management. So that's all comes into the interpersonal part. Then individual is age and education and position and personality and risk attribute about the individual. कि एक इंडिविजुअल का एज फैक्टर क्या है, एक इंडिविजुअल का एक टारगेटिंग फैक्टर्स क्या हैं, जॉब पोजीशन क्या है, उसके रिस्क फैक्टर्स क्या हैं, दैट्स ऑल कम्स इनटू द इंडिविजुअल. एंड फाइनली द अल्टीमेट बायर्स भी उन्हें इफेक्ट करते हैं. सो एक बायर्स बिहेवियर, बिजनेस बायर्स बिहेवियर के अंदर ये कुछ 5 फैक्टर्स होते हैं जो कि इन्फ्लुएंस करते हैं हमारी किसी भी तरीके की इंडस्ट्री बाइंग्स को. Then another is the stages of a business buying process. A business buying process के अंदर आने की क्या क्या stages हैं. That stages would be, सबसे पहली stage है the problem recognition. Problem recognition is जहाँ पर एक company जो है एक problem को recognize करती है कि yes उस एक particular product को लेकर उसको किसी तरीके की problem है. That means they need to understand about that कि हाँ वो एक particular thing they were actually looking for. So that comes into the problem recognition. Same as in the consumer, जैसे consumer's behavior के अंदर हमने study किया था कि एक consumer को अपने problem के बारे में पता लगता है कि yes उसे इस तरीके का product चाहिए. So वो एक problem recognition था. तो same business के अंदर भी एक problem recognition होती है. Now then second step is general need description. General need description होती है जहाँ पर एक जो भी आपकी प्रॉब्लम है उसको अंडरस्टैंड करते हुए यू आर एक्चुअली वर्किंग ऑन कि आपकी किस तरीके की नीड्स हैं, आप उसके बारे में प्रॉपर एक डिस्क्रिप्शन राइज करते हो. दैट्स कम्स इनटू द जनरल नीड डिस्क्रिप्शन. आफ्टर दैट जनरल नीड डिस्क्रिप्शन देयर वाज द प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन. प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन इज जहाँ पर आप अपने एक प्रोडक्ट को लेकर बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक हो जाते हो कि इस पर्टिकुलर तरीके का प्रोडक्ट आपको चाहिए आपके फर्दर कंजम्पशन या कह लो जी फर्दर प्रोडक्शन के अंदर. सो यू बिकम अ वेरी स्पेसिफिक. तो इन दैट केस इट इज़ प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन. जब वो प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन ख़त्म होती है तो उसके बाद कंपनी अपनी सप्लायर सर्च शुरू करती है, क्योंकि इससे पहले सारे स्टेजेस में वो बहुत ही ज़्यादा इंटरनल प्रोसेस के अंदर होती है कि उनकी खुद की थिंकिंग क्या है एंड यस एट द सेम टाइम किस तरीके का प्रोडक्ट उन्हें चाहिए फर्दर प्रोडक्शन के लिए. इसके बाद देयर वाज़ अ सप्लायर सर्च जहाँ पर वो उन सप्लायर्स को सर्च करती है जो उस प्रोडक्ट के अंदर डील कर रहे हैं. आफ्टर दैट सप्लायर सर्च देयर वर दी प्रपोजल सॉलिकेशंस. सो सॉलिकेशंस इन टर्म्स ऑफ कि फाइनली सप्लायर्स को एक तरीके के प्रपोजल्स भेजे जाते हैं, दे वर इनवाइटिंग दी बायर्स टू बी वर्क ऑन. देन दी सप्लायर सिलेक्शंस एंड दी ऑर्डर्स रूटीन स्पेसिफिकेशन. जैसे कि बाद में जब एक प्रपोजल्स भेजे जाते हैं तो उसके बाद सप्लायर्स के सिलेक्शंस होते हैं. उन सप्लायर्स को सिलेक्ट करने के बाद फाइनली देयर वाज द ऑर्डर रूटीन स्पेसिफिकेशन कि यस उसके बाद एक ऑर्डर्स देने शुरू हो जाते हैं एंड आफ्टर दैट फाइनली उनकी परफॉर्मेंस को रिव्यू किया जाता है. सो दैट्स कम्स इनटू द वी कैन से दैट द 8 स्टेजेस इन द बिजनेस बाइंग प्रोसेस. देन नेक्स्ट इज द participations in the business buyers buying process. Buying process के अंदर क्या क्या roles include होते हैं हमारे business के. So we can feel that there was actually the 5 kind of an roles would be there. सबसे पहला होता है the gatekeeper. Gatekeeper is a person who were actually giving updating herself और वो अपनी market की सारी pictures को ध्यान में रखते हुए किसी तरीके के decisions लेता है. That comes into the gatekeeper. Finally, decider is the person who going to decide कि किस तरीके का प्रोडक्ट खरीदना है और कैसे खरीदना है. After that, ultimate buyer. Buyer is the could be the company itself. Company खुद अपने नाम से एक चीज़ को खरीद सकती है. Buyers. Influencer is the another role. Influencer is what जो कि influence करता है about that particular product कि ये product लेना चाहिए कि नहीं. And finally, the user. User is basically the user of the market, यानी कि जो उस प्रोडक्ट को फाइनली यूज़ करता है.
So these are the five roles in the business buying process. Now yes, there are few questions which you have to do with yourself. सबसे पहले explain the stages of the business buying process. Business buying process की क्या stages हैं? You have to define all that 8 stages in it. After that, what is the business market and its characteristic? आपने business market और उसके characteristics को यहाँ पर define करना है. So yes, this is all about for the today's session. We were winding up here. Thank you so much. Happy learning. We learn.